हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका न्यू चैनल स्टारबक्स एंड न्यू वीडियोस पर। तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि इंस्टाग्राम रील्स पर कुछ प्रॉब्लम्स आ रही हैं अभी कि जो डबल साउंड आ रहा है। मतलब आप रील्स बनाते हैं तो सेव करते हैं, मतलब डबल साउंड आता है उसका, ये आप शेयर करते हैं। तो मैंने इसका एक सॉल्यूशन ढूंढ रखा है। कुछ लोगों ने बोल चुके हैं कि आपका मोबाइल ख़राब है, आप मोबाइल चेंज कर लीजिए या क्लियर डाटा या अनइंस्टॉल। ये सब आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं, बस एक छोटा सा आपको ट्रिक बताऊंगा, वही ट्रिक आपको करना है। तो चलिए शुरू करते हैं। लेकिन शुरू करने से पहले आपको, ये मेरा न्यू चैनल है और न्यू वीडियो है, तो आपको प्लीज़ जैसे भी वीडियोस लगे तो आप कृपया अपनी राय डिस्क्रिप्शन में बॉक्स में दे दीजिए। और आगे आपको क्या इन्फॉर्मेशन चाहिए, किस बारे में आप वीडियो चाहिए, तो मैं उस बारे में आपको वीडियो बना सकता हूँ। और इस चैनल पर आपको हर तरह की वीडियोस मिलेंगी, जैसे पबजी से रिलेटेड और इन्फॉर्मेशन और पबजी गेम्स की, जैसा आप आपको पसंद हो। और माफ़ करना, थोड़ी ये फर्स्ट वीडियो है तो थोड़ा इधर उधर हो रहा है, लेकिन चलिए मैं बताता हूँ आपको। सबसे पहले क्या करना होगा, सबसे पहले आपको अपना इंस्टाग्राम ओपन करना होगा। जैसा कि मैंने एक वीडियो, कोई भी वीडियो ले लीजिए आप रिकॉर्ड करने के लिए। आप अपनी एक वीडियो रिकॉर्ड कर लीजिए। फ़िलहाल मैंने ये एक वीडियो रिकॉर्ड कर रखी है पहले से ही। चलिए शुरू करते हैं। ये देखिए, ये मैंने अपनी बचपन वीडियो एक सारा रिकॉर्ड गुजर कर गया चुकी है। जवानी के इंतजार में। ये सिंगल साउंड है, जवान आप होते देखिए। लेकिन आप इधर जैसे ही क्लिक करेंगे, इधर पे आपको डबल साउंड बचपन आएगा सारा डबल। गुजर गया ये जवानी देखिए, के इंतजार में। जवान जवान होते होते ही दिल तोड़ दिया अब ये एक डबल तरफा साउंड आ प्यार रहा है, ने। तो क्या करना है आपको, ये सेव का ऑप्शन दिख रहा बचपन सारा गुजर है, इस गया पर क्लिक करना है। जवानी के इंतजार में। जवान होते ही और दिल तोड़ देखिए, दिया प्रोसेसिंग एक होगी, तरफा प्यार प्रोसेसिंग ने। होगी, ये आपके एल्बम या फाइल पर सेव हो जाएगी हम ये पे वीडियो। कैसा सितम। ये देखिए, वीडियो सेव हो चुका है दोस्तों। तो ये अब हम जाएंगे अपने फाइल पर। अब फाइल पर जाने से पहले ये देखिए एल्बम पे, ये देखिए, ये देखिए, ये सुनिए आप। बचपन सारा गुजर गया जवानी के ये इंतजार में। सिंगल साउंड आने लगा, जवान लेकिन होते ही इसके लिए दिल आपको तोड़ दिया करना क्या पड़ेगा। एक तरफा प्यार ने। आपको अपने पहले इंस्टाग्राम ओपन करेंगे। एक मिनट में ये इसका हटा देता हूँ। इंस्टाग्राम में आपको सेटिंग पर जाना होगा। थ्री लाइन पर गए, सेटिंग पे गए। सेटिंग में जाने के बाद आपको प्राइवेसी पे जाना होगा। प्राइवेसी पे जाने के बाद आपको ये रील्स का ऑप्शन दिख रहा है। इस रील्स के ऑप्शन पर जाने के बाद ये इनेबल मिक्सिंग दिख रहा होगा, इसको ऑन रहने देना है। अगर ये ऑन रहेगा तभी ये आपका मतलब सॉन्ग जो है, या जो मतलब आपकी शायरी, जो भी वीडियोस हैं उसकी मतलब जो वॉइस है वो सेव हो पाएगी। और कैसी लगी, अगर आपकी मैं अभी भी प्रॉब्लम आ रहा है ये सब, तो आप मेरे को कमेंट करके या कुछ भी करके बता सकते हैं। मैं और इसका सॉल्यूशन ढूंढ के और आपको अच्छे से जवाब दे सकता हूँ। इसलिए थैंक यू फॉर वॉचिंग माय वीडियो एंड थैंक यू सो मच एंड लाइक एंड सब्सक्राइब एंड प्लीज़ अपना सपोर्ट बनाए रखना फ्रेंड्स।